दोस्तों, मैं सतीश कुमार सतीश ऑनलाइन स्टडी प्लेटफॉर्म में आप सबको स्वागत है। दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं आरआरबी एनटीपीसी CVT-2 से संबंधित टाइपिंग टेस्ट से संबंधित ऑफिशियल नोटिफिकेशन, जो कि इसमें दर्शाया गया है कि हाईलाइटेड रहेगा या नहीं वर्ड। और इसमें ये भी देखेंगे कि इसमें हाफ गलती और फुल मिस्टेक से क्या नुकसान होने वाला है। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाला रेलवे भर्ती बोर्ड से पल पल का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँच जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हम रेलवे भर्ती बोर्ड पश्चिमी रेलवे जबलपुर का जो ऑफिशियल साइट है उस पर से अधिसूचना 29/6/2021 के द्वारा जारी किया गया था। GDC अधिसूचना संख्या 1/2019 के आधार पर टाइपिंग टेस्ट से संबंधित महत्वपूर्ण निर्देश। यहाँ पे आप देख सकते हैं पश्चिमी मध्य रेलवे से मैंने एक नोटिफिकेशन लिया था, जिसमें GDC जो ऑफिशियल प्रमोशन संबंधित परीक्षा होता है उससे नोटिफिकेशन लिया है। तो उस नोटिफिकेशन में टाइपिंग टेस्ट से संबंधित एक महत्वपूर्ण निर्देश दिया गया है। तो चलिए उसमें निर्देश में क्या है देखते हैं। इसमें आप देख सकते हैं इस प्रकार से लिखा हुआ है, परीक्षा के दौरान सभी टाइप किया हुआ शब्द वर्ड हरे रंग से एवं गलत टाइप किया हुआ शब्द लाल रंग से एवं जिस शब्द को टाइप किया जाया है परीक्षा के दौरान सही टाइप किया हुआ शब्द हरे रंग से एवं गलत टाइप किया हुआ शब्द लाल रंग से एवं जिस शब्द को टाइप किए जाना है वह पीले रंग से हाईलाइट किया जाएगा, जो कि ऑफिशियल GDC जो ऑफिशियल प्रमोशन संबंधित नोटिफिकेशन निकलती है उसका ये नोटिफिकेशन है। और आगे इसमें इस प्रकार भी लिखा हुआ है, माउस का उपयोग केवल लॉगिन करने के लिए और पासवर्ड दर्ज करने के लिए एवं प्रोफाइल वेरिफिकेशन करने के लिए किया जाएगा। यहाँ पे आगे इस प्रकार से स्पष्ट लिख दिया गया है, पुनः स्पष्ट किया जाता है कि बैक स्पेस सहित सभी सुधार उपकरण पूर्णतः निष्क्रिय डिजेबल रहेंगे, यानी बैक स्पेस इसमें काम आपका नहीं करेगा। आगे इस प्रकार से लिखा गया है, पुनः स्पष्ट किया जाता है कि कंप्यूटर आधारित टाइपिंग टेस्ट के दौरान अभ्यर्थी 10 मिनट का समय सीमा में एक बार पैराग्राफ पूरा टाइप होने के उपरांत उसे पुनः टाइप कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये रहा आरआरबी एनटीपीसी CVT-2 से संबंधित लेवल 2 और लेवल 5 से टाइपिंग संबंधित एक GDC जो ऑफिशियल वैकेंसी निकलती है उसमें उसका नोटिफिकेशन। तो ऐसे में उम्मीद लगाया जा सकता है कि इस बार भी 2019 का वैकेंसी यानी जो एनटीपीसी CVT-2 लेवल 2 और लेवल 5 का टाइपिंग पोस्ट होना है उसमें भी दिया जा सकता है टाइपिंग पोस्ट से संबंधित हाईलाइट वर्ड। तो इसमें उम्मीद लगाया जा सकता है हाईलाइट वर्ड दिया जा सकता है, और इसमें गलत वर्ड को भी आपको सूचना दिया जा सकता है। और इसमें बात करते हैं फुल मिस्टेक हाफ मिस्टेक क्या होता है। तो यदि आप पहले वर्ड गलती कर देते हैं किसी भी वर्ड का तो उसमें हाफ मिस्टेक कहलाता है, और यदि फुल गलती कर देते हैं तो उसे फुल मिस्टेक कहलाता है। और टाइपिंग से संबंधित कोई यदि प्रश्न हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें, मैं उसका सॉल्व अवश्य करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए धन्यवाद।